बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं वकास मकसूद। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कंस्ट्रक्शन टॉक्स। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कोई भी घर बनाने से पहले आपको चाहिए कि सबसे पहले उसका किसी अच्छे आर्किटेक्ट के साथ मशवरा करके उसका एक प्रॉपर नक्शा बनवा लें, ताकि घर के कमरों की सेटिंग और इसके अलावा घर के अंदर प्रॉपर वेंटिलेशन का सिस्टम हो सके, ताकि बाद में जो आने वाले मसाइल हैं, आपके घर में नमी का मसला, मुख्तलिफ़ किस्म के जो दूसरे प्रॉब्लम्स हैं, वो आपके घर के अंदर ना आएँ। इसी तरह की मज़ीद वीडियोस आपको डेली बेसिस पे मिलती रहेंगी। ये शॉर्ट वीडियोस हैं, आप इनको देखें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें।